दुनिया में हुनर तो बहुत है, पर ऐसा हुनर भी है जो कलम के नोक से शब्दों के मायने निकालते हैं, जिनके लिए उन शब्दों को कागज पे उतारना महज एक खेल है। अगर ऐसा हो तो आप समझ लेना कि या तो वो शायर है, कवि है या लेखक है। कविता बनने से पहले वह सिर्फ शब्द होती है, पर जब कल्पना और भावनाओं के चरखे पर इन शब्दों के सूत कटते हैं तो कविता नाम की चादर बनती है, जो कभी कभी हमें छू जाती है और अक्सर हमें अपने अंदर समेट लेती है। आज आपका परिचय एक ऐसी ही युवा कवियत्री से कराने जा रहे हैं, जो ख्यालों से खेलती हैं और अपने जज्बों को सादे कागज पर उतार कर उन कोरे पन्नों को सतरंगी कर देती है। आज बिहार स्टोरी के दलान में आइए मिलते हैं पटना में ही रहने वाली एक कमाल की लेखिका निधि राज से, और सुनते हैं होली पर उनसे कुछ पंक्तियां। नमस्कार, मैं निधि राज, मैं पटना के कंकड़बाग कॉलोनी में रहती हूँ और एज अ करियर मैं एक बैंकर हूँ उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक में। एज अ पैशन मैं एक लेखक हूँ और मैं कविता लिखती हूँ। वर्किंग एज अ बैंकर अपार्ट फ्रॉम दैट, मेरे पैशन के लिए मुझे मेरे फैमिली भी फुल सपोर्ट करते हैं। एक छोटी सी फैमिली है मेरी, मेरी मम्मी है जो कि ब्यूटिशियन है और मुझे पूरी सपोर्ट करती हैं, वो भी एक स्ट्रॉन्ग वुमन है। मुझे फ़ख्र है मेरी माँ पे जो हमेशा लड़की को घर में बैठा कर नहीं बल्कि उनके काम को सराहती हैं और आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करती हैं। मेरे भैया हैं जो कि मुझे हमेशा मेंटली सपोर्ट करते हैं, वो खुद ही ई कॉमर्स में हैं, उन्होंने अपना स्टार्टअप किया है और बहुत सपोर्ट करते हैं। इनके अलावा मेरे मामा हैं जिन्होंने मुझे माँ की तरह पाला है, ही इज़ लाइक सेकेंड मदर टू मी। मेरी नानी जो कि हमेशा हमसे अच्छा ही उम्मीद करती हैं और हमेशा फुल सपोर्ट रहा है। आज मैं बिहार स्टोरी के दलान में आमंत्रित हूँ और जैसा कि हमारे चारों ओर होली का माहौल है, ऐसे में मैं एक रचना है हमारे पास जो सुनाने चाहती हूँ आप लोगों को। भाई है जो अपने शहर से दूर है और वो अपनी छोटी बहन से बात कर रहे कि वो अगले साल होली में आएगा और होली मनाएगा। अपनी रचना होली आज बहुत याद आ रही है, इसे प्रस्तुत करती हूँ। अगर आपको ये पसंद आए तो आप लाइक करिए और इसे सब्सक्राइब करिए। होली आज बहुत याद आ रही है, इन शहर की सुनी सड़कों पे रात यूं ही जा रही है। होली आज बहुत याद आ रही है कि कर न सकता अब इसे रंगों से गीला, के हो न सकता अब शोर यहाँ वो बचपन वाली गलियों जैसा, के बचपन अपनी कब बीत गई और घर अपनी छूट गई, के बचपन अपनी कब बीत गई और घर अपनी छूट गई, ये पता ना चला वक्त के दरमियाँ। वो रंगों वाली पिचकारी, वो दही वाड़े वाली प्याली अब दिल को सता रही है कि होली बहुत याद आ रही है। तू रह छोटी खुश वहाँ और बांट ले मेरी भी खुशियाँ, तू रह छोटी खुश वहाँ और बांट ले मेरी भी खुशियाँ, कह दे माँ को मैं आऊँगा अगले साल लेकर रंग बिरंगी साड़ी और चूड़ियाँ। दूर होकर भांग अबीर गुलाल से बैठा हूँ दूर देश को दो पैसे कमाने में, याद तो आ रही है भाई बहनों की किलकारियाँ, याद तो आ रही है नानी दादी से सुनने वाली कहानियाँ। पर क्या करूँ है तो मेरी भी कुछ परेशानियाँ, मैं आऊँगा अगले साल लेकर खूब सारी मिठाइयाँ, के याद बहुत तुम लोगों की आ रही है कि होली आज बहुत सता रही है। कहना उन घर के दीवारों से जो रंगी होंगी लाल गुलाबी और हरे रंगों की छींट से, कहना उन घर के दीवारों से जो रंगी होंगी लाल गुलाबी और हरे रंगों की छींट से, न है वो सोनी अभी मनाए वो मेरे परिवार के साथ होली,
मैं आऊंगा अगले साल, बैठूंगा मैं भैया भाभी और माँ बाबा के साथ, रंगूंगा मैं उनकी चोली और भरूंगा प्यार से उनकी झोली। कहना मामी और चाची को, आएंगी फिर मेरे भी दोस्तों की टोली, खाएंगे वो खूब सारी पकौड़ी, खेलेंगे फिर साथ उसी बाग में हम होली। की याद तो बहुत सता रही है कि होली आज बहुत याद आ रही है। ये कविता आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो आप इसे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और मेरे तरफ से होली की हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी को। नमस्ते।